Hey everyone, welcome back to my channel. Today we are taking you to the one of the most peaceful and a hidden eco resorts in the Western Ghat, which is Wilderness Nature Resort. इस रिसॉर्ट में जाने के लिए वी हैव टू यूज़ द केबल वायर आप देख सकते हैं. As soon as you arrive, you are greeted with warm smile and chilled kokum juice. पूरा गोवा स्टाइल में स्वागत किया जाता है. ये पूरा रिसॉर्ट एक इको फ्रेंडली रिसॉर्ट है. नो प्लास्टिक, मिनिमल सीमेंट, बस मिट्टी और प्रकृति के प्यार से बना हुआ यह एक रिसॉर्ट है. द गाइडेड नेचर वॉक इज़ प्योरली मैजिकल. हर कदम पे कोई नया साउंड, कोई नई प्लांट्स और कोई नई एनर्जी मिलती है. फॉरेस्ट थेरेपी जिसे कहते हैं, शायद ये वही. द फूड इज़ सिंपल, लोकल एंड पैक्ड विथ फ्लेवर्स. यहाँ की रागी भाकरी, सोल कड़ी और मटन करी वॉज ऑसम. सब कुछ घर जैसा लग रहा था. और खाने के साथ साथ जो व्यू था दैट इज़ ब्रेथ टेकिंग. क्लाउड फॉरेस्ट वैली राइट इन फ्रंट ऑफ यू. इट वॉज अमेजिंग. यहाँ का खाना काफ़ी स्पेशल था. सारी चीज़ें लोकल प्रोड्यूस से बनाई गई थी और एकदम ऑथेंटिक गोवन प्लस महाराष्ट्रियन स्टाइल में बना हुआ एकदम ऑथेंटिक स्वाद था. जैसा कि आपको पता ही है कि ये जो रिसॉर्ट है विच कम्स अंडर गोवा, कर्नाटका एंड महाराष्ट्र बॉर्डर में आता है, तो हर एरिया का स्वाद इस खाने में दिख रहा था. यहाँ पे आप व्यू देख सकते हैं, कितना सुंदर व्यू है. पूरा नेचर से घिरा हुआ ये रिसॉर्ट बहुत ही ज़्यादा सुंदर है. हमने यहाँ वैली व्यू कॉटेज बुक किया था. बालकनी व्यू देखकर ही दिल खुश हो गया था. सारे रूम्स इको फ्रेंडली डिज़ाइन में बने हुए हैं और मोस्ट इम्पॉर्टेंट यहाँ पे कोई एसी नहीं है. एक्चुअली यहाँ पे एसी की ज़रूरत ही नहीं है क्योंकि ये रूम इतना ज़्यादा कोल्ड एंड कोजी है. इट इज़ लवली. दिस इज़ आवर व्यू फ्रॉम द बैल्कनी. आप देख सकते हैं कितना सुंदर है. The lady is putting mehendi on my hand. The pool here isn't just a pool. It's an infinity window to the wild. बैठो, चिल करो और क्लाउड्स को गुजरते हुए देखो. ऑल्दो आई रिग्रेट कि मुझे स्विमिंग नहीं आती, इसीलिए मैं ज़्यादा एक्सप्लोर नहीं कर पाई. हियर कम्स द स्नैक टाइम अगेन. सनसेट्स ओवर द वैली. एक शांति सी छा जाती है. कोई शोर नहीं, कोई स्ट्रेस नहीं, सिर्फ आप हो और ये खूबसूरत दुनिया. और क्योंकि बारिश बहुत ज़्यादा हो रही थी तो हमें सनसेट मिला ही नहीं, दिखा ही नहीं. दिस इज़ कॉल्ड लैम्प डांस. यहाँ का ट्रेडिशनल डांस है जो हमने देखा. इट वॉज वेरी गुड, ब्यूटीफुल.
एकच आहे कॉमनच आहे ते खाली आहे का त्यालाही असंच जायचं आहे वाइल्डरनेस्ट इज़ नॉट अ लग्जरी रिसॉर्ट, इट्स अ लग्जरी पॉज। ये जगह याद दिलाती है कि ज़िंदगी का असली मज़ा नेचर में ही है। बिना किसी फ़िल्टर के